जब एक बार हजरत अली से ये पूछा गया कि जनाब बताइए कौन सा जानवर बच्चे देता है और कौन सा अंडे देता है। सवाल इंटरेस्टिंग है लेकिन वीडियो को एंड तक देखना तभी मजा आएगा। हजरत अली ने फरमाया कि जिन एनिमल्स के कान अंदर होते हैं वो अंडे देते हैं और जिनके बाहर होते हैं वो बच्चे देते हैं। इसके बाद एक दूसरा बंदा खड़ा हुआ और उसने भी यही सवाल पूछा कि या अली कौन से जानवर अंडे देते हैं और कौन से बच्चे देते हैं। अब सवाल ही बदल गया तो हजरत अली ने जवाब भी बदल दिया। आपने फरमाया कि जो अपने बच्चों को दूध पिलाते हैं वो बच्चे देते हैं और जो अपने बच्चों को खाना खिलाते हैं वो अंडे देते हैं। इसके बाद एक तीसरा बंदा खड़ा हो गया और उसने भी हजरत अली से यही सवाल किया। हजरत अली मुस्कुराए और फरमाया कि तेरे लिए भी एक नया जवाब है। जो एनिमल्स अपने खाने को चबाकर खाते हैं वो बच्चे देते हैं और जो निगल जाते हैं वो अंडे देते हैं। सच में हजरत अली जीनियस हैं।